दोस्तों आप देख सकते हैं ये है बिल्कुल ही नया एक शानदार फोन जिसमें डबल स्क्रीन देखने को मिल जाता है, साथ ही में दोस्तों आपको मिल जाता है यहाँ पे 3.5 mm जैक भी। ऑफ करो, चलिए शुरू करते हैं। लड़वा शुरू करते हैं, यहाँ गाड़ मरा गया। खत्म कर दिया मेरा पूरा अनबॉक्सिंग। दूधू को रिकॉर्ड नहीं किया होगा तो दूधू को शटिंग डाउन हो रहा है। रिकॉर्ड नहीं किया भला बचोद। किए रे बुढ़ के बाद हाँ ठीक है, कर भी रहा भी कर रहा था। ठीक है कोई दिक्कत नहीं, तो अपलोड कर देना। मैं कितना अच्छा हो रहा है अनबॉक्सिंग करते हो। अरे मादर चौथ कहाँ हो गया सही अरे में? लाओ ना इधर। हाँ, हो गया, यही करना था लास्ट में। फिर तेरा बुक करूंगी मैं, अकेला मिलेगा। ऐसा मिलेगा जहाँ ऐसा भागे चल मिलो। खोलो खोलो, आगे चल गया। अरे फिर मादर चौथ कहाँ भाई बोल रहा है? रिकॉर्डिंग हो रहा है ना, तो लड़वा से रिकॉर्डिंग कर रहा है। ये भाई कहीं वाला हलवा हो गया।